नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस छोटे से मिनी व्लॉग में। तो दोस्तों मुझे आज मिल गया था संतोष, वो बोला पिकनिक जाना है तो मैं भी रेडी हो गया। जाने का मन नहीं था लेकिन पिकनिक के नाम से आ गए। और जंगल में यहाँ का नज़ारा देख सकते हैं दोस्तों, पीछे साइड भोजन का प्रबंध हो रहा है और यहाँ पे नदी है देख सकते हैं। और क्या मस्त नज़ारा है, पेड़ पौधे। तो ये कुछ है आज का नज़ारा दोस्तों। और पिकनिक में भी भोजन का लुत्फ़ उठाएंगे। बस खाना बनने में थोड़ा सा देरी है, उसके बाद यहाँ का नज़ारा देख सकते हैं दोस्तों। अभी फ़िलहाल ये कुछ है आज का वीडियो में। तो दोस्तों अभी के लिए बस धन्यवाद।